इसके लिए हमने लिया है, मैंने ये 1.5 कप दूध लिया है, आधा कप पानी है, 1 चम्मच चीनी है, या आपके स्वाद अनुसार है, आप जितनी भी डालना चाहें, कम या ज़्यादा। 1 टीस्पून मैंने कॉफ़ी पाउडर लिया है, 25 ग्राम हमारी चॉकलेट है, कुछ ये चॉकलेट हमने उसके गार्निशिंग के लिए रखी है, और थोड़ी सी फ्रेश क्रीम है फेंटी हुई। सबसे पहले हम इस दूध को गर्म करने रखेंगे। अब जितने हमारा ये दूध गर्म हो रहा है, हमने ये जो पानी लिया था आधा कप, इसमें हम ये कॉफ़ी डाल देंगे। और ये चीनी डाल के हम इसे गर्म करने रख देंगे। अब हमारा दूध गर्म हो गया है, हम गैस बंद कर देंगे, और हमारी ये चॉकलेट है हम इसमें डाल के थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे। अब हमने कॉफ़ी और चीनी जो हमने इस पानी में डाली थी, इसको भी उबाल लेंगे। अब हमारा ये कॉफ़ी का पानी बॉयल हो चुका है, अब हम गैस बंद कर लेंगे और इसे नीचे उतार देंगे। अब हमने जो दूध में हमने चॉकलेट डाली थी वो इसमें पूरी तरह मेल्ट हो गई है। अब हमने ये जो कॉफ़ी का पानी हमने बॉईल किया था, ये भी इसमें डाल देंगे। अब हम इस ग्लास में थोड़ी सी हम ये जो हमने क्रीम बनाई है, फेंटी है, इसको डालेंगे। और अब हमने ये जो चॉकलेट का मिक्स बनाया है इसे डालेंगे। झाग बनाते हुए हमें इसे डालना है। अब हम इस पे ये क्रीम डाल देंगे जो हमने क्रीम फेंटी थी, और अब भी हमने चॉकलेट्स के जो कर्ल्स बनाए थे वो उस पर डाल देंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारी हॉट चॉकलेट कॉफ़ी। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार है हमारी हॉट चॉकलेट कॉफ़ी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।